إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وقال ذا شانه ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما تمام قسم کی تعریف توصیف کبریائی اور بڑائی عظمت و جلال کا مستحق اللہ وحدہ لا شریک ہے جو ہم سب کا ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے وہی عبادت کے لائق ہے اس کے سوا ساری عبادتیں باطل ہیں درود و سلام ہو جملہ انبیاء کرام پر خصوصاً سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والاتقیاء سید المرسلین خاتم النبیین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے آل و اصحاب پر محترم حاضرین سیرت نبوی کا ایک مختصر سا درس لیکن انتہائی اہم درس انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا وہ درس ہے ہجرت کا درس یہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ شروع ہوا ہے جس کو ہم محرم الحرام کے نام سے جانتے ہیں جس مہینے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر اللہ کہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افضل الصیام بعد شہر رمضان شہر اللہ المحرم سب سے بہترین روزہ رمضان مبارک کے بعد سب سے بہترین روزہ اللہ کے مہینے محرم کا روزہ ہے اس مہینے کو اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر اللہ کا اللہ کا مہینہ حالانکہ سارے مہینے اللہ کے اللہ ہی کے متعین کردہ ہیں لیکن اس مہینے کو خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر اللہ کا اور المحرم کا اللہ کا حرمت والا مہینہ ہے یہ مہینہ شروع ہوتا ہے گویا ہجرت کی یاد دلاتا ہے ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خطوط آئے اس کے اندر مہینہ لکھا ہوا تھا اور تاریخ لکھی ہوئی تھی لیکن سن کا تذکرہ نہیں تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس انہوں نے شکایت کی کہ امیر المومنین آپ کے پاس سے یا کہیں اور سے خطوط آتے ہیں تاریخ اور مہینہ لکھا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کے اندر سن نہیں ہوتا ہے ہمیں نہیں پتا ہوتا ہے کہ اس سال کا ہے کہ گزشتہ سال کا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو جمع کیا مشورہ کیا کہ ہمیں کوئی سال متعین کرنا چاہیے تاریخ اور مہینے سے کام نہیں چلے گا کوئی سال متعین ہونا چاہیے جس سے پتہ لگے کہ خطوط جو آ رہے ہیں کس سال کے ہیں کب کے خط ہیں یہ جب تک اس پر سن نہیں ہوگا تب تک پتہ نہیں چلے گا تو بعض صحابہ کرام نے مشورہ دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو
आपकी पैदाइश के दिन को हम लोग सना वलादा से जाने? तो बाद साहबा ने कहा नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि नबूवत के साल को हम लोग जो है साल मना ले। अल्लाह के नबी जब 40 साल की उम्र में नबी बनाए गए तो अभी जो है चंद साल गुजरे हैं, उतना साल हम लोग पीछे कर देंगे और आगे जो है उसको जोड़ेंगे, इतना नबूवत। बाद लोगों ने कहा नहीं ये भी मुनासिब नहीं है। तो बाद अक्सर साहब इकराम ने मशवरा दिया कि बेहतर यह है कि हिजरत के साल को साल बनाया जाए। हिजरत के साल को क्यों साल बनाया साहब इकराम ने, और सबका इत्तेफाक हिजरत के साल पर क्यों आया? मेरे भाइयों, हिजरत एक ऐसा अमल है जो ईमान के इर्तिफा पर दलालत करता है, ईमान की बुलंदी पर दलालत करता है, रब से लगाव पर दलालत करता है, नबी की मोहब्बत पर दलालत करता है। यह हिजरत कोई ऐसा मामूली अमल नहीं है। हिजरत करना आम लोगों के बस की बात नहीं है कि आम आदमी जो है मामूली ईमान वाला आदमी हिजरत कर जाए। वो तो बहाने बनाता है घर के बार के बाल के बच्चों के तिजारत के और क्या बोलते दीगर मसाइल के बहाने बनाता है, लेकिन जिसके दिल में ईमान जागुजी हो जाता है उसके सामने घर की मोहब्बत, आलो औलाद की मोहब्बत, वतने मालूफ की मोहब्बत, तिजारत की मोहब्बत, रिश्तेदारियों की मोहब्बत, सब के सब हेज पड़ जाती है। उसके सामने सिर्फ मोहब्बत रहती है तो अल्लाह की, उसके रसूल की, और मोहब्बत रहती है तो अल्लाह उसके रसूल की इताअत की, उसकी शरीयत की, उसके सिवा उसके दिमाग में कुछ भी नहीं रहता है। उसको मालूम है सारी जमीन मेरे रब की है, हम कहीं भी जाएंगे रब्बुल आलमीन हमें उसतें अता करेगा, हमें घर दे देगा, हमारे लिए हमारे रिस्क में बरकतें अता कर देगा, लेकिन हमें अमन चाहिए, हमें सुकून चाहिए अपने दीन पर अमल करने के लिए, इस्लाम के शरीयतों पर अमल करने के लिए, इस्लाम के मशायर पर को क्या बोलते हैं बजा लाने के लिए हमें उसअतें चाहिए, हमें तंगियां नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी ये मरहला आया, जिस तरह अंबिया की तारीख में ये मराहिल भरे पड़े हुए हैं। आपको पता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में भी हिजरत के कई मराहिल आए। खुद आपने अर्ज़े इराक़ से हिजरत की अर्ज़े मिस्र की तरफ, मिस्र की सरजमीन से हिजरत की अर्ज़े शाम की तरफ, अर्ज़े शाम से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें हिजरत करवाई कहाँ पर? वादिय गैर ज़ीज़रा मक्का मुकर्रमा की तरफ। कई हिजरतें इब्राहिम अलैहिस्सलाम और आपके खानदान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी, और इन्हीं हिजरतों की बुनियाद पर, इन्हीं इम्तिहानों की बुनियाद पर रब्बुल आलमीन ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जो मोहब्बत की, जो इमामत अता की, वो इमामत किसी और के नसीब में नहीं आई। आज हम दरूद पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम। नबी को दरूद पढ़ने के लिए हम क्या करते हैं? रब्बुल आलमीन के सामने मिसाल पेश करते हैं, कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आले इब्राहिम। मेरे भाइयों, ये हिजरतें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हक में आई, ये हिजरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी आई, और इस हिजरत का अंदाजा नबूवत के वक्त ही आपको हो चुका था। हिजरत का जो हमारे यहाँ आम जबान में माना किया जाता है, लुगत के एतबार से, डिक्शनरी के एतबार से अगर देखेंगे, हिजरत का माना होता है छोड़ देना, अपनी जमीन, अपना इलाका, अपना वतन छोड़ देना, निकल जाना, यह हिजरत कहलाता है। हम उसको आम लफ्ज में नकले मकान ही बोलते हैं। हमारे यहां बच्चे पढ़ते हैं साइंस की किताबों में कि बाज परिंदे भी मुहाजिर होते हैं, ठंडियों में कहीं रहते हैं, गर्मियों में कहीं रहते हैं, उसको मुहाजिर परिंदे कहा जाता है। तो ऐसे ही आदमी को, मोमिन को क्या कहा जाता है? जो हिजरतें करता है, अगर किसी जगह पर उसको दीन के पर अमल करने में उसतें महसूस नहीं हो रही हैं, तंगियां महसूस हो रही हैं, अपने क्या बोलते त्यौहार अदा नहीं कर सकता है, नमाजें नहीं अदा कर सकता है, शायर इस्लाम पर पाबंदियां लगा दी गई हैं, फला लिबास नहीं पहन सकता है, मामला उसके लिए तंग कर दिए गए हैं, ऐसी सूरत के अंदर वो आदमी उस जमीन को छोड़ करके दूसरी जमीन में जाता है जहां पर उसके पास उसतें हो, वो आजादाना तौर पर, इख्तियाराना तौर पर अपने मशायर को अदा कर सके, ऐसी अमल को हिजरत कहा जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह अंदाजा नबूवत के वक्त ही हो चुका था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत मिली, इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक की 5 आयतें नाजिल हुई, तो आप गारे हिरा से अपनी पहली ज़ौजा मोहतरमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास आते हैं।
और आकर के पहला जुमला जो आपने कहा, इन्नी खशीतु अला नफ्सी, मुझे अपनी जान का डर है, अपनी जान जाने का खौफ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत यह थी कि आपके कंधों का गोश्त खौफ के मारे कांप रहा था। आपने कहा जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो, उड़ाया गया। सही बुखारी की रिवायत है, जब खौफ आपसे खत्म हो गया तो अम्मा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा आपको लेकर के वरका बिन नौफल के पास गई, जो पहले मुशरिक थे, बाद में उन्होंने नसरानियत इख्तियार कर ली थी और इब्रानी किताबें पढ़ा करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी कंडीशन सुनी, वही के नजूल की तनाई में जाकर के इबादत करने की। उसके बाद में उन्होंने कहा कि वो नामूस है, यानी फरिश्ता है, जो मूसा के पास आया करता था। उन्होंने अंदाजा लगाया, फिर उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया। इंतहाई बूढ़े हो चुके थे वो, कि अय काश के मैं जिंदा होता, अय काश के मैं जवान और कवि होता, जिस वक्त आपकी कौम आपको मक्के से निकाल बाहर करेगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबुवत मिलने तक, बल्कि हिजरत करने तक, बल्कि हिजरत के बाद भी किसी ने आपकी सदाकत और अमानत पर उंगली नहीं उठाई। पागल कहा, मजनून कहा, दीवाना कहा, बददीन कहा, सब कुछ कहा, लेकिन आपको कभी झूठा नहीं कहा। कभी आपको यह नहीं कहा कि गैर अमानतदार आदमी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इतनी इज्जत आपकी थी मक्के के अंदर, आपने सोचा ये क्या कौन सा मामला हो गया है कि चंद दिनों में मेरा मामला यह हो जाएगा कि लोग मुझे मक्के से निकाल बाहर करेंगे। इतनी दुश्मनी, कौन सा मुझे काम दे दिया गया है, कौन सा फरीजा मुझ पर आयत कर दिया गया है। अल्लाह के रसूल ने ताज्जुब से कहा, अब हम मुखरिजी ये हूं, क्या ये मक्के वाले मुझे निकालेंगे। वरका बिन नौफल ने कहा कि हां, ये लोग आपको निकाल बाहर करेंगे, जो भी इस तरीके से दावतें लेकर के आया है उसके साथ उसके कौम ने यही सलूक किया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदाजा था, मक्के के अंदर कुल जिंदगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 13 साल जिंदगी है मेरे भाइयों, 13 साल की जिंदगी है, नबुवत से लेकर के हिजरत तक। इस 13 साल जिंदगी के अंदर कुछ सिर्री दावत के साल है, चुपके चुपके आप दावत के काम करते रहे, और कुछ जहरी और अलल ऐलान दावत के। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब आयत करीमा नाजिल हुई, वानजिर अशीरतक अलअक्रबीन, कि अपने कराबतदार और खानदान वालों को डराइए, आप उनको अल्लाह का पैगाम पहुंचाइए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग शुरू की, पहले कराबतदारों में, फिर आम लोगों में। नतीजा यह हुआ, इक्का दुक्का करके लोग इस्लाम कबूल करने लगे। कुरैश को जब यह मालूम हुआ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दावत लेकर के आए हैं, उस दावत से हमारी पूरे बने बनाए किरदार पर अंगुश्त नुमाई हो रही है, सिर्फ एक इलाहे इलाहुल आलमीन की इबादत की दावत दी जा रही है, उन्होंने कहा जाल अलिहता इलाहुम वाहिदा इन हादा लशयउन उजाब, मोहम्मद ने यह कौन सा दीन ले आया, ये क्या कर दिया मक्के में आकर के कि सारे माबूदों को उसने एक ही माबूद बना दिया। ये तो बड़े ताज्जुब का मामला है। अरे 360 उन्होंने हरम पाक के अंदर ला करके बुत रखे थे, उन्होंने कहा अजाल ला लिया था इलाहुआदा, सारे माबूदों को एक कर दिया, एक की इबादत करो बस, बाकी किसी की इबादत की जरूरत नहीं है। लेकिन उसकी समझ में, अरब वालों की समझ में, मक्के वालों की समझ में दावत तौहीद नहीं आ रही थी। इल्ला माशाल्लाह, जिनके समझ में आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी होते गए, दावत चलती रही। नतीजा यह हुआ कि जब अफराद बढ़ते गए तो कुरैश का गुस्सा भी बढ़ता गया, कमजोरों पर, लाचारों पर, मातहतों पर, गुलामों पर, मेरे भाइयों ऐसे ऐसे मजालिम ढाए गए कि वाकया पढ़ करके आंखों में आंसू आ जाते हैं। किसी को जलते कोयले पर लिटाया जा रहा है,
किसी की टांग में रस्सियां बांध करके गलियों में घसीटा जा रहा है, किसी को चटाई में लपेट करके नाकों में नाक में धुआं दिया जा रहा है, किसी को जलते हुए पत्थर पर लिटाया जा रहा है, किसी को जलते हुए तपते हुए सहारा में लिटाया जा रहा है, मुख्तलिफ किस्म की अजियतें दी जा रही हैं। यही नहीं मेरे भाइयों, खानदान के खानदान साफ कर दिए गए। आले यासिर के खानदान के बारे में आपको पता है उनकी वालदा सुमैया के साथ क्या मामला हुआ? दो ऊंटों के बीच में दोनों टांगों को बांध करके चीर दिया गया, मुखालिफ ऊंटों के बीच में। अबू जहल ने शर्मगाह पर नेजे मारे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसबिरु आला यासिर फइन्न मौइदकुमुल जन्ना। आला यासिर, अल्लाह के दीन के रास्ते में मुसीबत आई हुई, सब्र करो, तुम्हारा मौइद, तुम्हारा ठिकाना अल्लाह ने जन्नत बना रखा। जब अजियतें बढ़ गई हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम का दो मरतबा जत्था हबशा की तरफ रवाना किया। मदीने की हिजरत से पहले दो हिजरतें मक्की जिंदगी में हुई हबशा की तरफ। उसके बाद में जब जुल्म इतना ज्यादा बढ़ गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपके मानने वालों को शेबे अबी तालिब में कैद कर दिया गया, आपके हमनवा मुअय्यिदीन, आपके मुनासिरीन में अहम अहम अशखास को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दुनिया से उठा लिया। आपके चचा चले गए, आपकी बीवी चली गई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसरा और मेराज कराई। इसरा और मेराज के वाक्य के बारे में तारीख में इख्तलाफ है, कब हुआ, हिजरत से दो साल पहले, हिजरत से डेढ़ साल पहले, हिजरत से छह महीना पहले, अलग अलग रिवायात मौजूद है। लेकिन ये इसरा और मेराज कराने का मकसद ये था ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी आयात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा सके, आपके दिल को मजबूत कर सके, आपको ये बावर करा सके कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इमामुल अंबिया है, यकीन कर लें, आपके साथ रब्बुल आलमीन है, कोई आपका बाल बेका नहीं कर सकता है। अल्लाह आपको फतह दे करके रहेगा, अल्लाह आपके लाए हुए दीन को गालिब करके रहेगा, कोई कितनी कोशिश कर ले वो आपका बाल बेका नहीं कर सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसरा कराई गई, मेराज कराई गई। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मदीने से अंसार को भेजा। दो दो मरतबा बैतें हुई, बैत अकबा उला, फिर बैत अकबा सानिया, जिसमें मदीने के अंसार के कुछ मोमिनीन ने, जिनके पास दावत पहले पहुंच चुकी थी, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ननियाल भी था, उन लोगों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अहदो पैमान के, अल्लाह के रसूल अगर तकलीफ आपको ज्यादा यहां हो रही है, आप पर, आपके मानने वालों पर मजालिम डाए जा रहे हैं, सताया जा रहा है, आपको इस्लामी शायर अदा करने की आजादी नहीं है, तो आप हमारे यहां आ जाएं, मदीना आ जाएं, हम आपका पूरा सपोर्ट करेंगे, पूरा साथ देंगे। बैत अकबा सानिया के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को रवाना करना शुरू कर दिया। बैत अकबा उला के बाद भी कुछ लोग गए, अकबा सानिया के बाद अल्लाह के रसूल ने इंफरादी तौर पर सबको भेजना शुरू कर दिया, जिसको जिस तरह निकलना है निकले। नतीजा क्या हुआ मेरे भाइयों? इस्लाम की बका के लिए, ईमान की बका के लिए, अल्लाह उसकी रसूल की मोहब्बत लेकर के बेचारे बाल बच्चे छोड़ के जा रहे हैं, कारोबार छोड़ के जा रहे हैं, तिजारत छोड़ के जा रहे हैं, वतरे मालूम छोड़ करके जा रहे हैं, और कहां मदीने की तरफ जाकर के सब जमा हो रहे हैं। कुरैश को जब भनक लगी कि ऐसा लग रहा है कि अब मक्के में मोहम्मद और उनके मानने वाले इन सब का अगला पनागा या अगला जो है ठिकाना वो मदीना बनेगा, यसरिफ बनेगा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तैयारी शुरू की। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन्होंने इजाज़त मांगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत की इजाज़त दीजिए, मैं भी चाहता हूँ कि हिजरत कर जाऊँ, मक्का छोड़ दूँ। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, रुको, हो सकता है कि सोहबत साथ में रहे, साथ में चलना पड़े। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जो मर्दों में सबसे पहले आप पर ईमान लाने वाले थे, आपके इसरा और मेराज की सबसे पहले तस्दीक करने वाले थे, आप पर मक्की दावत के अंदर भी और पूरी जिंदगी
सबसे ज्यादा कुर्बानियां देने वाले, जानी और माली कुर्बानियां देने वाले सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इंतजार करो भी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मालूम हो गया कि लगता है कि चंद दिनों में इंशाअल्लाह अल्लाह के रसूल की भी तैयारी है। उसी वक्त उन्होंने दो बेहतरीन ऊंटनियां पाली, उनको खिलाना पिलाना शुरू किया। चार महीना गुजरा था, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त, जोहर के वक्त के बाद हमारे पास आए। ऐसे वक्त में अल्लाह कभी कभी हमारे घर नहीं आया करते थे। आकर के घर में आए, इजाजत तलब की और कहने लगे अबू बकर बाहर निकलो, मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा अल्लाह के रसूल ये सब हमारे घर में आप ही के घर वाले, आप अंदर आ जाएं, क्या बात करनी है। कहा कि मुझे इजाजत दे दी गई है हिजरत करने की। कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुझे भी साथ लेकर चलेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ आपको भी साथ में चलना है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, सही बुखारी की रिवायत है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मारे खुशी के रोने लगे। ये खुशी किसकी मेरे भाइयों? नबी की रिफाकत की, नबी का साथ देने की। इस अहम मोड़ पर नबी ने जिसको चुना अपने लिए वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। मारे खुशी के सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो पड़े। अम्मा आयशा कहती हैं अल्लाह की कसम इससे पहले मैंने कभी नहीं सुना था कि कोई खुशी के मारे भी रोता हो। जब मैंने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा मुझे यकीन आ गया कि लोग खुशी से भी रो पड़ते हैं। उसके बाद में तैयारी शुरू हुई और इधर दारुन नदवा में जो मक्के वालों का पार्लियामेंट था उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ शुनगुन लगी थी कि मामलात जो है हो सकता है ये लोग भी यहाँ से चले जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश रची गई। दारुन नदवा में मीटिंग हुई, मीटिंग में कुछ लोगों की राय ये हुई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को कत्ल कर दिया जाए। कुछ लोगों ने कहा नहीं नहीं उनको कहीं जो है कैद में डाल दिया जाए। कुछ लोगों ने कहा नहीं जिला वतन कर दिया जाए, भगा दिया जाए मक्के से। अल्लाह ने इसी का तस्करा किया सूरह अनफाल के आयत नंबर 30 में। अल्लाह ने कहा वैद यम कुरु बिकल लदीन कफरू, अय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप याद कीजिए जब काफिरीन आपके साथ चाल चल रहे थे, लियुस बितुक औ यक्तुलुक, ताकि आपको कैद में डाल दें या आपको कत्ल कर दें, और युखरिजूक या आपको जिला वतन कर दें। वयम कुरून वयम कुरुल्लाह, ये अपनी चाल चल रहे थे और अल्लाह अपनी तदबीर इख्तियार कर रहा था। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह बेहतरीन तदबीर इख्तियार करता है। अबू जहल ने जो राय दी मेरे भाइयों कत्ल की राय दी थी कि कुरैश के सारे कबाइल मिल करके, उनके नौजवान मिल करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का घेरा कर लें और रात में जैसे ही वो बाहर निकले एक लख्त सारी तलवारें नबी के ऊपर टूट पड़े। नतीजा ये होगा कि बनू हाशिम कुरैश के सारे कबीलों का बदला नहीं ले पाएंगे, खून का बदला खून नहीं होगा और सारे लोग दियत इकट्ठा करके दे देंगे बनू हाशिम को, काम तमाम हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ने ऐलान किया था वल्लाहु यासिमु का मिनन्नास, अल्लाह आपको ए नबी लोगों से बचाएगा, लोगों से महफूज रखेगा। घर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में बुला रखा है और यह ताकीद कर रखी है कि मैं तो हिजरत पर जा रहा हूं, एक मुकद्दस काम पर निकल रहा हूं, एक मुकद्दस मिशन और मकसद लेकर के निकल रहा हूं जिसका अंजाम इंशाअल्लाह फतेह की सूरत में आएगा। लेकिन हमारा अपना मिशन भूलना नहीं है, लोगों की अमानतें हमारे पास रखी हुई हैं। लोग मुझे कुछ भी कहते हों लेकिन मुझे अमीन कहते हैं, मुझे सादिक कहते हैं, मेरे पास अमानतें मक्का वालों की रखी हुई हैं। अली तुम्हारी जिम्मेदारी ये है मेरे बिस्तर पर हजरमी चादर डाल करके सो जाओ, सर खुला मत रखना ताकि बाहर से अगर वो लोग झांके तो पता ना चले कौन सोया हुआ है, और सुबह जब उठना तब जो है मक्के वालों की अमानतें फला फला के पास रखी हुई हैं, वो अमानतें लोगों में तकसीम करके तुम भी मदीने आ जाना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिशन पर लगाया, घर से निकले, लोगों की आंखें अंधी हैं,
अल्लाह अपने बंदों की जब हिफाजत फरमाता है तो ऐसे होता है, सारे वसाइल सारे जराए नाकाम और फेल हो जाते हैं मेरे भाई। अल्लाह के नबी निकले हैं, लोगों की आंखें खुली हैं, कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है, अल्लाह के रसूल ने खाक ली, सबके सरों पर डाला और आप घेराबंदी से निकल गए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रफाकत थी, गारे सौर में आए। गारे सौर मेरे भाइयों मक्के से जुनूब में पड़ता है जबकि शिमाल में मदीना पड़ता है। आपने जुनूब का रास्ता इख्तियार किया, यह तदबीर थी मेरे भाइयों, जो तदबीर हमेशा अहले ईमान को अहले इस्लाम को इख्तियार करना चाहिए। हिजरत का दर्स मिलता है, तदबीर इख्तियार कीजिए, अमल करते रहिए, कोशिशें जारी रखिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तदबीर इख्तियार की। लोगों को यह वहम हो कि मदीना गए हैं, मदीने की तैयारियां चल रही थी, यहां से जो मुसलमान होकर के लोग मदीना की तरफ जा रहे तो शिमाल का रुख करेंगे, जुनूब का नहीं करेंगे, यमन की तरफ नहीं जाएंगे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे सौर का इंतजाम कर रखा था। 3 दिन या 3 रात आपने वहां पर कायम किया और सेटिंग क्या थी, घर पर आपकी हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की खवातीन से जब पूछा गया, हजरत असमा को अबू जहल ने चाटे मारे और पूछा तुम्हारा बाप कहाँ है, उन्होंने कहा अल्लाह की कसम मुझे नहीं पता कहाँ है, हम नहीं जानते कहाँ गए, इसको हम झूठ नहीं बोलेंगे। दुश्मन के सामने ऐसे मामलात आते हैं, घर की ख्वातीन को इतना हसास होना चाहिए कि वो राज को राज रख सकें, राज को महफूज कर सकें। हजरत असमा रजी अल्लाह तआला को सब मालूम था, खाने वो तैयार की थी, ज़ादेरा वो तैयार की थी, सारे सामान उन्होंने बांधे थे, सारे प्रोग्राम उन्होंने सुने थे, लेकिन उन्होंने एक लफ्ज नहीं कहा, जवाब नहीं देखा, नहीं बताओ कहाँ गया मेरा बाप, हमको नहीं पता है, हमने कुछ नहीं जानते, इतना जवाब देके खामोश हो गए। वो आमिर बिन फुहैरा जो सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु के राई और चरवाए थे, बकरियां लेकर के दिन में आस पास चराते और उसका ताजा दूध फराहम कर दिया करते थे, रात में जाकर के अब्दुल्लाह बिन अबी बकर सिद्दीक, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के लड़के अब्दुल्लाह, वो रात में जाकर के पूरी दिन की खबर मक्के वालों की बताया करते थे। और फिर जब सुबह वो आ जाते तो अब्दुल्लाह बिन फुहैरा उनकी चाल पर अपनी बकरियों का रेवड़ दौड़ा देते ताकि पता चले कौन आया कौन गया है। लोग तलाशते हुए गार के मुंह तक आए, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को एहसास हुआ कि शायद हम गिरफ्तार हो जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी कि लोग गार के मुंह पर खड़े हैं। अल्लाह ने तस्करा किया सानिया सनैन, यह होता है तवक्कुल अंबिया का, सानिया सनैन इदुमा फिल गार इद यकूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, दो के दूसरे को याद कीजिए। जब दोनों गार में थे, जब आदमी अपने साथी से कह रहा था, नबी अपने साथी से कह रहा था ला तहज़न, अबू बकर गम मत करो, आगे क्या मामला होगा उसका हुजन व मलाल नहीं होना चाहिए, इन्नल्लाह मअना, बेशक अल्लाह हमारे साथ। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिफाकत में एक हादी और रहनुमा जो उस वक्त कुफ्र की हालत में थे, अब्दुल्लाह बिन उरैकित, उनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हादी और रहनुमा के तौर पर मुंतखब किया। उन्होंने मदीने के आम रास्ते को इख्तियार करने के बजाय साहिली रास्ते को तरजीह दी। साहिली रास्ते से होते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना जाकर के पहुंचे हैं। रास्ते में कितने मोजज़ात हुए, कितने वाकयात हुए मेरे भाइयों, हम उसको एक मुख्तसर से खुतबे में बयान नहीं कर सकते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक प्रोग्राम के तहत अपने यार गार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जा करके मदीना पहुंचे। मदीने में आपका इस्तकबाल हुआ, लोगों को मालूम था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकल चुके हैं, आपका इस्तकबाल किया गया। कुबा में पहला क्याम था, कुबा में पहुंचने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला जो काम किया कुबा की मस्जिद को तामीर किया है, जिसकी जियारत का सवाब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिसने अपने घर में वजू किया फिर मस्जिद कुबा आया 2 रकात नमाज पढ़ी, इसकी ये 2 रकात नमाज पढ़ना का न कईद ले उमरा, एक उम्र के बराबर सवाब है। एक तरफ पाबंदियां इतनी कि आप छुप करके इबादत कर रहे थे, अल्लाह ने जब उसतें दी कुशादगियां आता कि हिजरत के बदौलत
تو اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول کو حکم دیا مسجد کی تعمیر کیجیے اور شان سے عبادت کیجیے آپ. اس کے بعد میں 15 دن کے بعد اللہ کے رسول جب مدینے میں داخل ہوئے اللہ کے رسول ساتھ وہاں پر بھی آپ نے زمین خریدی, وہاں پر مسجد نبوی کی تعمیر کی تاکہ اہل ایمان کو تنگیاں محسوس نہ ہو اللہ کی عبادت کرنے میں, نمازوں کی ادائیگی میں, جمعہ کی ادائیگی میں, تعلیم و تعلم میں کسی قسم کا کوئی ڈر اور خوف نہ رہے, اللہ کے گھر میں آزادانہ طور پر وہ دین کو سیکھ سکے اور عمل کر سکے. میرے بھائیوں, یہ ہجرت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور اسی سے ہجری سال میں منسوب کیا گیا ہے. یہ ہجرت کیسا عمل ہے؟ اللہ رب العزت نے قرآن میں مہاجرین کے لیے وعدہ کیا ہے, وَمَن يُهَاجِر فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا, جو اللہ کے راستے میں ہجرت کرے گا وہ بہت زیادہ کشادہ زمینیں پائے گا, وَسَعَا, اور ہر قسم کی کشادگی کو پائے گا اور محسوس کرے گا. اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے مہاجرین کے ساتھ, اور اجر و ثواب کتنا میرے بھائیوں, ہجرت کا اجر و ثواب اگر آپ سن لیں گے تو تعجب ہوگا. ہجرت کا اجر و ثواب ایسے ہی ہے جیسے کوئی غیر مسلم اسلام لے آئے, اس کے سارے پچھلے کھاتے پر اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, ربر پھیر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے کہانی, اریز کر دیتا ہے پورے معاملات کو. حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چھوٹا سا واقعہ میں آپ کو سنا رہا ہوں. عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے عبداللہ کے بعد اسلام لائے ہیں, اللہ کے نبی کے پاس آئے ہیں, کہنے لگے اے اللہ کے نبی اپنا ہاتھ بڑھائیے, میں آپ سے بیعت کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ بڑھایا, انہوں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا, کہا میں کہا عمرو معاملہ کیا ہے, ہاتھ بیعت کے لیے ہاتھ بڑھانے کو کہہ رہے ہو, اپنا ہاتھ کھینچ رہے ہو. کہا اللہ کے رسول میں شرط لگاؤں گا. کہا شرط کیا لگاؤ گے؟ کہا شرط یہ لگاؤں گا کہ میرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں تب میں بیعت کروں گا, ورنہ بیعت نہیں کروں گا آپ سے میں. کہا اما تعلم یا عمر ان الاسلام یهدی ما کان قبلہ, کہ عمر تم کو کیا پتا نہیں ہے اسلام اپنے سے پہلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایک کافر اگر مسلمان ہو گیا وہ لاکھوں کروڑوں گناہ کیا ہو, کلمہ لا الہ الا اللہ کی برکت ایسی ہے میرے بھائیو, اللہ سارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے, ساری فائلوں کو اس کے بند کر دیتا ہے, اب سے جو کرو گے وہ مانا جائے گا, نیکیاں محفوظ رہیں گی, لیکن بدیوں پر اللہ تعالیٰ کیا کرے گا, پورا پانی پھیر دے, ختم کر دے گا اس کو. اما تعلم ان الہجرت تہدم ما کان قبلہ, اے عمر کیا تم کو پتا نہیں ہے کہ جو آدمی ہجرت کر لیتا ہے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ رسول کی حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے, اللہ رسول نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے. فمن کانت ہجرته الی اللہ و رسولہ فہجرته الی اللہ و رسولہ, جو اللہ اس کے رسول کے لیے ہجرت کرتا ہے اس کی ہجرت ہی اللہ اس کے رسول کے لیے ہوتی ہے. جس کی ہجرت اللہ اس کے رسول کے لیے ہو گئی میرے بھائیو, اس کے ثواب کا کیا پوچھنا. ان الہجرت تہدم ما کان قبلہ, اما تعلم یا عمر ان الحج یہدم ما کان قبلہ, اے عمر کیا تم کو پتا نہیں ہے کہ حج جو ہے اپنے سے پہلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے. جیسے کہ اللہ رسول نے کہا من حج فلم یرفث ولم یفسق, اس نے حج کیا اور شہوت کی باتیں اور گناہوں کی باتیں حج میں نہیں کی, رجع کیوم ولدت امه, وہ ایسے لوٹ کر کے آتا ہے جیسے اس کی ماں نے آج جنا ہو, آج پیدا کیا اس کو, گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے میرے بھائی. ایک آخری بات ہجرت کے تعلق سے, ہجرت آج بھی ہے ایسے علاقوں میں, ایسی جگہوں پر, ایسے وطن میں, ایسے جو ہے علاقوں جو ہے لوگوں کے بیچ میں جہاں پر اسلامی شعائر کی پر پابندیاں ہوں, آپ کو آزادانہ طور پر اپنے شعائر ادا کرنے میں حرج محسوس ہوتا ہو, آپ مسلم معاشرے میں آ کر کے رہیں, یہ بھی ہجرت ہے. ایسی جگہوں پر رہیں جہاں آپ محسوس کر سکیں کہ ہم مسلم ہیں, مسلم کے بیچ میں, اور ہمارے پاس کوئی تنگی نہیں ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر کتنے لوگ ایسے ہیں جو ایسی سوسائٹیوں میں رہتے ہیں, وہاں قربانی نہیں کر سکتے, نمازیں نہیں پڑھ سکتے, وہاں پر مسجدیں نہیں ہیں, بچوں کی تعلیم کے انتظامات نہیں ہیں, بس ایک فخر ہے ہم فلاں جگہ رہ رہے ہیں, فلاں علاقے میں رہ رہے ہیں. میرے بھائیو, آپ مسلمان ہیں, اسلامی شاعر کے ساتھ رہیے, اسلامی تعلیمات کے ساتھ رہیے, اسلامی شاعر ہماری نشانیاں ہیں, اس کے بغیر ہماری زندگی ادھوری ہے میرے بھائیو, ناقص ہے.
हम उसका तस्वीर नहीं कर सकते। ऐसे इलाकों को छोड़ करके अपने इलाकों में रहना, अपने इलाकों को मजीद मुजयन करना, मेरे भाइयों ये हिजरत का ये भी एक अमल है, इसको अपनाने की जरूरत है। हिजरत एक और है। हिजरत क्या है? हमारे सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत मदीने से मक्के की तरफ की, एक अज़्म लेकर के आए कि हम ऐसे इलाके में जा रहे हैं जहां शायरे इस्लाम पर पाबंदियां नहीं होंगी, अल्लाह के अहकामात पर धड़ल्ले से अमल करेंगे, कोई हमें रोकने वाला, कोई हाथ पकड़ने वाला नहीं होगा। यही लेकर के नहीं आए थे, ये अज़्म लेकर के आए थे कि इंशाअल्लाह जहां से निकाले गए हैं वहां पर भी फतेह हासिल होगी। 8 साल नहीं गुजरा था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या किया, मक्के को दोबारा फतेह किया। एक अज़्म लेकर के आए थे मेरे भाई, और अल्लाह ने उस अज़्म में सहाबे इकराम को, नबी को क्या किया, कामयाब किया, और अल्लाह ने फतेह की बशारत आपको पहले अता कर दी थी। ऐसे ही एक हिजरत और है, सहाबा ने अल्लाह की खातिर, रसूल की खातिर हिजरत की, दीन की खातिर हिजरत की। आज क्या हम गुनाहों को नहीं छोड़ सकते? आज सारी आसानियां होने के बावजूद क्या हम नमाजों को नहीं अदा कर सकते हैं? क्या हम रोजे नहीं रख सकते हैं? क्या शायरे इस्लाम पर अमल नहीं कर सकते हैं? मेरे भाइयों, आज मुहाजिर वो है जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जिसके जबान से, जिसके हाथ से दीगर मुसलमान महफूज रहे, वल मुहाजिर मन हजर मा नहा अल्लाह अन्हु। मुहाजिर वो है जो अल्लाह की मना करदा चीजों को छोड़ दे। सिर्फ वतन छोड़ना हिजरत नहीं मेरे भाइयों, हिजरत यह है आप गुनाहों को छोड़ें, अल्लाह की ताअत से जुड़े, आप दीगर जो है क्या बोलते हैं लोगों की तकलीद, अंधी तकलीद को छोड़ें, इस्लामी शायर को अपनाएं, यह हिजरत है। अल्लाह की तरफ आए, उसकी किताब की तरफ आए, उसके रसूल की तरफ आए, उसकी सुन्नतों की तरफ आए, शिर्क छोड़े, तौहीद की तरफ आए, बिदतें छोड़े, सुन्नतों की तरफ आए, मेरे भाइयों गैरों की तकालीद छोड़े, इस्लामी तालीमात को अपनाएं, अपनी जिंदगी में दाखिल करें, यह भी हिजरत है। वल मुहाजिर मन हजर माना अल्लाह वन, मुहाजिर वो है जो अल्लाह की मना करदा चीजों को क्या करे, छोड़ दे। जरूरत है हिजरत से हमें दर्स लेने की, और हमें इस हिजरत को अपनाने की कि अल्लाह की मना करदा चीज़ों को हम बाज से बाज आ जाएं और वो करें जो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको हुक्म दिया है। अल्लाह ताला हमें, हम सब को हिजरत से दुरूस लेने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक जिंदा रखे ईमान पर कायम दायम रखे, जब खात्मा ईमान इस्लाम पर हो। व सल्लल्लाहु अलैहि नबी मोहम्मद व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। बारक अल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम मिम्मा फ़ीहि मिन आयाति ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मुल्कुम बर्रऊफ़ुर रहीम। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।